एक ऐसी सब्ज़ी जिसके इस्तेमाल से एक ना मर्द कामल मर्द बन जाता है, मुकम्मल मर्द बन जाता है। वो कौन सी सब्ज़ी है? वो है मूली। मूली के आप लोगों ने बीज लेने हैं। उन बीज को आपने ग्राइंड कर लेना है, ठीक है। पहले खुश्क कर लें, बल्कि पंसार, हर पंसार से मूली के बीज मिल जाते हैं। उनको आपने साया में खुश्क कर लें अगर ताज़ा हैं, नहीं तो पंसार स्टोर से मिल जाएंगे, वो खुश्क ही होते हैं। उनको आप ग्राइंड कर लें, पाउडर कर लें, 500 mg कैप्सूल भर लें, ठीक है। उसके बाद आपने हाफ बॉयल अंडे के साथ, यानी एक अंडा बॉयल करें, हाफ बॉयल हो यानी कच्चा पक्का हो, उसके साथ आपने वो एक कैप्सूल 7 रोज़ इस्तेमाल करना है, ठीक है। आप जो भी कमज़ोरी नकाती है वो मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगी। बहुत बड़ा नुस्खा है।